यदि आपको एलर्जी की समस्या है और आपको सुबह उठते सार ही छींकें बहुत आती हैं, कुछ मौसम के बदलाव के बाद छींकें लग जाती हैं, नज़ला ज़ुकाम लगातार आपको रहता है और आपको किसी चीज़ से भी आराम नहीं मिल रहा है, तो ऐसे में आयुर्वेद की जड़ी-बूटियाँ, आयुर्वेद का उपचार बहुत ही अच्छा और कारगर सिद्ध होता है। ऐसे लोगों को रात को सोने से पहले यदि वह थोड़ा-सा देसी घी कोसा करके या गुनगुना करके अपने दोनों नाक में डालते हैं, तो उससे बहुत ही अच्छा रिलीफ मिलता है।